पश्चिम बंगाल के बीरभूम में करोड़ों का कैश बरामद होने के बाद अब मालदा में पुलिस को कैश का पहाड़ मिला। पुलिस ने ये छापेमारी प्रतिबंधित कफ सिरप की जांच के मामले में की थी, लेकिन तभी पुलिस को दिलीप साहा की बिल्डिंग से 2 करोड़ 40 लाख से ज्यादा कैश मिल गया। अब पुलिस के मुताबिक बिल्डिंग टीएमसी नेता दिलीप साहा की है, जबकि जिस फ्लैट में ये कैश बरामद हुआ उसे पिंटू सरकार ने किराए पर लिया था। पुलिस ने पिंटू के फ्लैट से 20 ग्राम सोना, 1 लैपटॉप भी बरामद किया और साथ ही बिल्डिंग से दूर एक गैरेज के पास कफ सिरप की 9000 बोतलें बरामद की हैं।